और बस मैंने कहा आज खेल ख़त्म है इसका और मेरा। और मतलब जितनी उसके बारे में पढ़ाई करी थी ना वो सारी वहाँ पे निकाल दी हमने। अच्छा। हाँ, आप टाइगर से है ना, मतलब आंखें मत मिलाओ, आई कांटेक्ट मत करो और भागो मत। आप अपने जितना अपने आप को बड़ा दिखा सकते हो ना, आपको वो करना है। लेकिन वो फिर भी है ना हमारे पास आ जा रही है, और जब वो हमारे से थोड़ी सी दूर आ गई ना, मतलब 20-25 मीटर, इतना ही कह रहा हूँ मैं, तो वो हम पे चार्ज करने वाली थी और हमारे हाथ में सिर्फ एक डंडा था।